आज मैं बोट स्टोन 350 ब्लूटूथ स्पीकर का अनबॉक्सिंग तथा रिव्यू करने वाला हूं, जो 3 वाट आउटपुट के साथ आता है। आज हम इसका साउंड टेस्ट, इसकी प्राइस और इसके ऑल फंक्शन के बारे में बताऊंगा, तो इस वीडियो में आप बने रहेंगे। सबसे पहले हम बॉक्स की बात करें तो बॉक्स के फ्रंट में बोट की ब्रांडिंग और स्पीकर का इमेज तथा बोट स्टोन 350 मेंशन किया है, और बॉक्स के पीछे साइड में कुछ की फंक्शन दिया गया है। आप इसे वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं। तो चलिए हम लोग बॉक्स को ओपन कर लेते हैं। तो बॉक्स को ओपन करने के बाद सबसे पहले हमें स्पीकर देखने को मिलता है तथा इसके साथ कुछ बॉक्स भी दिया गया है। इसमें क्या है, हम इसे निकाल लेते हैं और देखते हैं। तो इसमें बोट अपने एडवर्टाइजमेंट के लिए कुछ पेपर्स दिए हैं। 1 ईयर का वारंटी कार्ड है, और एक कुछ और है जिसमें एडवर्टाइज के लिए है। माइक्रो यूएसबी केबल है और ऑक्स केबल है, साथ में मिलता है, और इसके साथ और कुछ नहीं है। अब मेन स्पीकर को हम निकाल लेते हैं। ये रहा हमारा मेन स्पीकर। आप देख सकते हैं बॉक्स में और कुछ नहीं मिलता है, तो हम ये सब को साइड कर लेते हैं। जो पूरा प्लास्टिक मटेरियल है, प्लास्टिक का बना हुआ है, और यहाँ पे साइड में दोनों तरफ फैब्रिक का यूज किया गया है। स्पीकर यहाँ पर ही रहता है, और ये साइड राइट लेफ्ट स्पीकर रहेगा। और इसमें 2 स्पीकर लगा हुआ है, 5 वाट और 5 वाट, टोटल 10 वाट हो जाते हैं। इसका आउटपुट 10 वाट है। अगर बैटरी कैपेसिटी की बात करें तो इसमें 2200 mAh का बैटरी दिया गया है, जो कंपनी क्लेम करती है कि लगभग 12 आवर का बैटरी बैकअप देगा। तो हम इसका टेस्ट करेंगे और आपको बताएंगे कि इसका बैटरी लाइफ और इसका साउंड क्वालिटी कैसा है। यह स्पीकर 3 कलर में उपलब्ध है, ब्लैक, ब्लू और रेड। मेरे पास ब्लैक वाला है। ब्लू और रेड में आप चाहें तो मंगवा सकते हैं। इसके पीछे में एक कंपार्टमेंट है जिसमें ऑक्स केबल, माइक्रो यूएसबी चार्जिंग केबल तथा मेमोरी कार्ड का स्लॉट दिया गया है। और एक और आपको होल दिख रहा होगा, जिसमें आप जब चार्जिंग करेंगे तो रेड लाइट इंडिकेटर इसमें जलेगा। तो इसे हम बंद कर देते हैं। यहाँ पे पावर ऑन ऑफ का बटन है, प्लस, माइनस, प्ले और पॉज। आप इसे सिंगल प्रेस कीजिएगा तो बैटरी इंडिकेट करेगा, आपको बैटरी को दिखाएगा। देख सकते हैं अभी फुल चार्ज है। और इसे कुछ देर दाब कर रखिएगा तो ये ऑन हो जाएगा। You've plugged into Nirvana. Your device is ready to pair. आप देख सकते हैं पेयर होने के लिए रेडी हो चुका है। हम इसे मोबाइल से पेयर करके आपको दिखाता हूँ। हम इसे ब्लूटूथ से पेयर करते हैं। तो सबसे पहले हम ब्लूटूथ में जाएंगे। यहाँ पे अवेलेबल में आपको स्टोन 350 आ गया होगा, देख सकते हैं पेयर हो रहा है। बहुत जल्द ही पेयर हो चुका है। You're now connected to Boat Stone. आप इसे यूज कर सकते हैं। तो मैं इसे आपका साउंड टेस्टिंग भी दिखाऊंगा, आप वीडियो में बने रहें। इसकी प्राइस की बात करें तो हमें तो 999 रुपये में मिला था, जो सेल में चल रहा था, और इसका रेगुलर प्राइस 1499 रुपया रहता है। तो चलिए इसका साउंड क्वालिटी को आपको दिखाता हूँ।
maximum volume. अंदाज़ा लग चुका हो कि इसका साउंड क्वालिटी कैसा है। मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छा, इस प्राइस रेंज में काफ़ी अच्छा स्पीकर है। अगर आप इसे परचेस करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। आपको डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया गया है और मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारे आने वाले हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे।